देखो गाइस, ये विंडो एसी का कॉइल है जिसका अभी हम यू कटिंग करके इसका नया यू चेंज करते हैं। ये ऑलरेडी हो चुका है, इसको कोटिंग रेडी है। कोटिंग मार के रेडी करके रखे। आप किसी गाइस को अगर रिपेयर कराना है या यू बेंड चेंज करवाना है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं।